हेलो फ्रेंड्स, ये मेरा फर्स्ट वीडियो है और इस जियो फ़ोन पे क्यों मैं आपको इसका रिव्यू दूंगा कि आपको फ़ोन लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ माय चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना, क्योंकि मैं आपके लिए नई नई वीडियो हर 3 या 4 दिन में लाता रहूँगा। और लाइक कर देना वीडियो को, आपके लिए तो बनाता हूँ, इतनी मेहनत करता हूँ इसलिए। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो ये जो जियो फ़ोन है, इसका बॉक्स कुछ इस तरीके का मिलेगा आपको। ये 1500 रुपये का फ़ोन है। एक एंड्रॉयड फ़ोन के साथ आप इसको रख सकते हैं, क्योंकि ये इसको गिरने से ये ख़राब नहीं होगा, क्योंकि मुझे पता है ना, मेरा फ़ोन बहुत बार गिर गया। इसलिए इसको आप एक एक्स्ट्रा में ख़रीद लें और आपके पास रखें, क्योंकि एंड्रॉयड जो फ़ोन होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं गिरने पे। ये ख़राब नहीं होगा, ये हमारी गारंटी है। तो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं अपन। तो बॉक्स कुछ इस टाइप का है, देखिए। और ओपन किया, ये कुछ इस टाइप का फ़ोन है। इसके अंदर ईयरफोन्स नहीं मिलते। ये है कि इसके अंदर ईयरफोन साथ में नहीं मिलेंगे। अब अपन हम फ़ोन को निकालते हैं। मैं अकेला हूँ ना, इसलिए बस। ये देखिए, ओह वाह, बॉक्स के नीचे भी पैटर्न। जियो माई जियो ऐप, जियो शेयर, जियो म्यूजिक, जियो सिनेमा, जियो टीवी, जियो गेम, जियो पे, हेलो जियो, जियो स्टोर, जियो वीडियो कॉल। ये बहुत सारी खासियत मिल जाती है आपको। मैंने इसको स्टार्ट करके रखा था कि मैं आपको बता सकूं कि ये देखिए, ये फ़ोन है। इसको आप ऐसा मिल जाएगा। और ये देखिए, और इस फ़ोन के अंदर ये देखिए बहुत सारे ऐप्स हैं। जियो लॉग, कॉल लॉग्स, कॉन्टैक्ट, व्हाट्सएप, जियो सावन, जियो टीवी, कैमरा, जियो स्टोर, मैसेजेस, ब्राउज़र जो कि नेट के लिए है, और फेसबुक असिस्टेंट, जियो सिनेमा, जियो गेम, जियो न्यूज़, एफएम रेडियो, क्लॉक, गैलरी एंड कैलेंडर, और कैलकुलेटर, सेटिंग, यूनिट, कॉन्वेंस, ये तो कुछ अलग ही है। और म्यूज़िक, वीडियो, नोट, जियो चैट, जियो वीडियो कॉल, माई जियो, फाइल मैनेजर जो कि माई फाइल्स होती है, एंड्रॉयड में माई फाइल्स के नाम से आती है, एसएमएस, जियो क्लाउड, यूट्यूब, इंटरनेट के लिए यूट्यूब बहुत ज़रूरी है, और जियो क्रिकेट, हॉटस्टार एंड जियो मैप। जियो मैप को और हॉटस्टार, यूट्यूब, इनको आप अपन को डाउनलोड करना पड़ेगा, और क्रिकेट नेक्स्ट को। तो ये था जियो फ़ोन के ऐप। और इसके अंदर ये ऊपर अपन करेंगे तो इसके अंदर ये सब आ जाएंगे। ये नेट के लिए, नेट ऑन करते हैं, नेट ऑन करते हैं, इसलिए ये देखिए, ये नेट के लिए, नेटवर्क कनेक्टिविटी, जो कि अभी ऑफ कर रखी है मैंने आपको दिखाने के लिए। और और ये आपको दिखाने के लिए मैंने रख रखी है बंद। और एक कैमरा है जिसके अंदर मैं इसको चलाऊंगा, और इसके अंदर कॉल कर सकते हैं, और इसकी मेमोरी बहुत ही अच्छी है, और 3.5 mm की इसकी लीड लगती है। तो ये आपको रखना चाहिए और बहुत अच्छा फ़ोन है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबा देना। और कुछ भी गलती हुई तो माफ़ करना, और कमेंट में बता देना कि क्या गलती हुई, ताकि अगले टाइम से वो गलती नहीं होगी। ओके फ्रेंड्स, बाय।